إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میں سب سے پہلے اللہ سبحانہ وتعالی کا شکر بجا لاتا ہوں بے پایا درود و سلامتی ہو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر میں دعا کرتے ہوئے اپنے اس بیان کا میں آغاز کرنا چاہتا ہوں میں دعا کرتا ہوں اللہ سبحانہ وتعالی سے کہ اللہ سبحانہ وتعالی اس مسجد کے بانی اس مسجد کے مؤسسین اس مسجد کے منتظمین اس مسجد کے مصلی مرد بچے خواتین بوڑھے جو مرحوم ہو چکے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی ان کی مغفرت عطا فرمائے اور جو زندہ ہیں اللہ سبحانہ وتعالی ایمان و عمل کی سلامتی کے ساتھ کتاب و سنت ما فہم صحابہ کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالی ایک عظیم ملولہ ایک عظیم تحریک کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے اندر جذبے کو آبیار فرما دے یہ مسجد سکندر آباد کی وہ مسجد کہ جہاں پر کئی سالوں سے اللہ سبحانہ وتعالی توحید و سنت کی بات کو پھیلانے کے لیے اللہ نے اس مسجد کو ذریعہ بنایا ہے اللہ سبحانہ وتعالی بہت جلد اس کو ایک عظیم سینٹر میں تبدیل فرما دی ہے مسجد ایک ایسی مرکزی شکل میں اللہ سبحانہ وتعالی اس کو بنا دے کہ پورے سکندر آباد کے بھٹکے ہوئے انسانوں کے لیے یہ مسجد انشاءاللہ ہدایت کا ذریعہ بن جائے جس ٹاپک پر میں آپ کے سامنے خطبہ جمعہ پیش کرنے جا رہا ہوں عنوان ہے رمضان المبارک کی تیاریاں رمضان المبارک کی تیاریاں ایک شعر سے میں اپنی بات شروع کرنا چاہتا ہوں ایمان و عمل کی چنگاری ایمان و عمل کی چنگاری جس دل میں فروزاں ہوتی ہے اس لب کا تبسم موتی ہے اس آنکھ کا آنسو ہیرا ہے یہ رمضان المبارک اپنے ایمان و عمل کو بڑھانے کا ایک بہترین ذریعہ ہے یہ رمضان المبارک اللہ سبحانہ وتعالی کی رحمتوں کو لوٹنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے یہ رمضان المبارک خیر و برکتیں لے کر آپ کے آنگن میں سایہ فگن ہونے والا یہ مہینہ
जिसके अंदर बरकतें हैं, जिसके अंदर खैरात हैं, जिसके अंदर फजाइल हैं, जिसके अंदर रहमतें ही रहमतें, मगफिरतें ही मगफिरतें, और जिसके अंदर अल्लाह सुभानहु ताला ने जहन्नम से आजादी का परवाना निकलने का अल्लाह ने फैसला फरमा दिया है, ये वो रमजानुल मुबारक। रमजानुल मुबारक का जब महीना आता है तो इस बारे में हमको कुरान और सही हदीस से किस तरीके से तैयारी करना है, किस तरीके से हमको तैयारी करना है, इस बारे में हमको बेहतरीन मालूमात मिलती है। आमतौर पे लोग पूछते हैं कि भाई रमजानुल मुबारक के इस्तकबाल का मतलब क्या है, कैसे हम तैयारी करें। कुछ लोग ये समझते हैं कि चूंकि रमजान मुबारक आ रहा है तो लिहाजा अभी से सऊदी अरब से खजूरों का इंतजाम कर लो भाई। कुछ लोग कहते हैं भाई चलो अभी से कपड़ों का इंतजाम कर लो, यानी पूरी तवज्जो कपड़ों पर, या पूरी तवज्जो खानों पर, या पूरी तवज्जो रमजान मुबारक के खाने के टाइम टेबल पर, या इसी तरीके से अपने पढ़ाई का थोड़ा सा सिस्टम बदलने पर, क्या इसी को रमजान मुबारक की तैयारी कहते हैं। तो आइए हम देखते हैं कुरान और सही हदीस की रोशनी में कि रमजान मुबारक की तैयारी का मतलब क्या है। सुफियान इब्ने उयैना रहमतुल्लाह अलैह ने एक मर्तबा पूछा, एक मर्तबा उन्होंने अपने खुतबे में उन्होंने कहा, अपने बयान में उन्होंने कहा कि देखो तुम अगर अल्लाह सुभान व तआला तुम पर जो रहमतें बरसा रहा है उस पर अगर तुम गौर करोगे तो तुमको रहमत मिल जाएगी, रहमत का दरवाजा खुल जाएगा, रहमत की चाबी तुम्हें मिल जाएगी। लोगों ने पूछा सिर्फ गौर कर लेने से, सिर्फ सोच लेने से ऐसा कैसा रहमत मिल जाएगी। तो उन्होंने जवाब में कहा कि देखो जब बंदा गौर करता है कि अल्लाह ने मुझे ये नेमतें दी है, अल्लाह ने मुझे ये नेमतें दी है, अल्लाह ने मुझे ये नेमतें दी है, जैसे रमजान मुबारक एक नेमत है, माँ बाप हमारे लिए एक नेमत है, हमारा ईमान का मिलना एक नेमत है, ला इलाहा इल्लल्लाह का नसीब होना एक नेमत है, नमाज पढ़ने की तौफीक मिलना एक नेमत है, इस खुतबे में जमा होकर खुतबा सुनना एक नेमत है, सेहत एक नेमत है, आंख एक नेमत है, कान एक नेमत है, पूरा जिस्म नेमत है, सोचना नेमत है। जब बंदा सोचता है इतनी नेमतें मिली हैं तो क्या करे। सुफियान बिन उयैना रहमतुल्लाह अलैह कह रहे हैं बंदा जब अल्लाह की नेमतों पर सोचता है तो ये बंदे को आखिर में रहमत मिल ही जाती है। लोगों ने पूछा ये रहमत सिर्फ सोचने से कैसे मिल जाती है, तो उन्होंने कहा देखो जब बंदा इस एंगल में सोचता है कि अल्लाह ने मुझे इतनी नेमतें दी है, इतनी दौलत दी है, इतनी नेमतें है, इतनी सेहत दी है, ईमान दिया है, तो फौरन उसके अंदर एक और ख्याल जागता है तो फिर मैं क्या कर रहा हूं भाई, क्या मैं पलटा कर उसकी नाफरमानी तो नहीं कर रहा हूं, कहीं मैं बिदात तो नहीं कर रहा हूं, कहीं मैं शिर्क तो नहीं कर रहा हूं, कहीं मेरा ईमान कमजोर तो नहीं हो रहा है, कहीं मेरा अमल कमजोर तो नहीं हो रहा है। जब वो अल्लाह की रहमतों को ज्यादा सोचेगा तो उसको अपने आमाल पर सोचने की फिक्र खुद ब खुद आएगी। क्या उलमा इकराम का अंदाज है सोचने का, क्या इम्मे इकराम का अंदाज है माशाल्लाह। फिर उसके बाद वो और एक सोच में मुब्तला हो जाएगा, वो क्या है, मैं इतने गुनाह करते हुए अल्लाह की फिर बाकी की नेमतों का मैं कैसे इस्तकबाल करूंगा, मैं क्या मुंह से मैं अल्लाह सुभान व तआला की नेमतों का इस्तकबाल करूंगा। अब रमजान मुबारक आ रहा है, मैं गुनाह में मुलव्वस होते हुए क्या मैं इसका इस्तकबाल करूंगा, तो उसके दिमाग में एक और ख्याल जागेगा, वो ये है कि नहीं नहीं मुझे तौबा कर लेनी चाहिए, अगर मैं तौबा करूंगा तो ये तौबा मेरे जिस्म को पाक कर देगा, ये तौबा मेरे जिस्म को धो देगी, ये तौबा मेरे गुनाहों को साफ करके मुझे साफ और सशफाफ इंसान बना देगी। जैसे देह को खुरचन लग जाता है तो देह वाला क्या करता है, उसको अच्छे तरीके से गर्मा कर क्या करता है, कलाई करता है, यहाँ तक के उसको खूब पानी देता है, यहाँ तक के डिटर्जेंट डालता है, यहाँ तक के वो देह चमकने लगता है। बिल्कुल इसी तरीके से ईमान हमारा इंसान जो है गुनाह करता है, कल कूदी मुजखिया एक हंडी जो पलट जाती है, गुनाह करते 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 उसके दिल पे जब सियाह धब्बे लग जाते हैं, एक इंसान जब गुनाहों में लतपत हो जाता है, वो चाहता है कि कोई आए और मुझे साफ कर दे, मुक्ति दिला दे, नजात दिला दे, इन गुनाहों की वजह से मेरा सुकून खराब हो गया है, इन गुनाहों की वजह से मैं अल्लाह की रहमत से दूर हो चुका हूँ, इन गुनाहों की वजह से मेरी जिंदगी अजीरन हो गई है, इन गुनाहों की वजह से मैं कहीं का नहीं रहा,
ना अल्लाह के पास मेरी इज्जत है, ना बंदों के पास मेरी इज्जत है, कोई आए और आकर मुझे इस दलदल से बाहर निकाले। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जाअकुम शहरु रमजान, आ गया है रमजान, शहर रमजान। वो गुनाह करने वाले एक मुनादी पुकार कर कहता है, या बागी अल खैर अकबिल, ए नेकियों की तरफ आगे बढ़ने वाला अब तो बढ़ जा, या बागी अल शर, ए शर की तरफ चाहने वाले जरा रुक जा, रमजान मुबारक आ चुका है। अल्लाहु अकबर, क्या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बस बयान किया। सुफियान बिन उयना रहमतुल्लाह अलैह कह रहे हैं, जब बंदे को एहसास होता है अल्लाह की नियमतों का, तो बंदा अपने अमल के बारे में सोचता है, जब उसको अपना अमल कम होता नजर आता है, गुनाह होते नजर आते हैं, उससे तौबा करने की फिक्र जाती है, ये तौबा की फिक्र अल्लाह सुभान व तआला को इतनी पसंद आती है, बंदा सबसे पहले एतराफ करता है कि अल्लाह मैं गुनहगार हूँ, ऐ अल्लाह फिर दोबारा मैं ऐसे गुनाहों की तरफ नहीं जाऊंगा, मैं अपने आप को बदलने के लिए तैयार हूं। इसका मतलब है कि आप रमजान मुबारक का इस्तकबाल करने के लिए रेडी है, मेंटली रेडी है। ये सोच, ये जो सोच पैदा होती है ना, इसी को इस जुमले में पुरा गया, ईमान और अमल की चिंगारी जिस दिल में फरोजा होती है, उस लब का तबस्सुम होती है, उस आंख का आंसू हीरा है। सुनर इब्ने माजा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बड़ी प्यारी हदीस है शरीफ, यानी किस टाइप का हमको इंसान बनना है, किस टाइप का इंसान बनना है, यह हदीस शरीफ में बताया गया, मैं किस टाइप का इंसान बनूं। सुनन इब्ने माजा, सही हदीस है, हसन दर्जे की है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हदीस नंबर 237 कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्न मिनन नासी नासन मफातीह लिश्शर व मगाली मफातीह लिलखैर व मगालीक लिश्शर। अल्लाहु अकबर, कि कुछ लोग दुनिया में ऐसे हैं, वो जहां भी जाते हैं खैर का दरवाजा खोल देते हैं और शर का दरवाजा बंद कर देते हैं। व नासन मफातीह शर वह मगाली खलखरी, और कुछ बदनसीब ऐसे दुनिया में लोग होते हैं, वो जहां जाते हैं खैर का दरवाजा बंद कर देते हैं, शर का दरवाजा खोल देते हैं। अल्लाह हिफाज़त। इस हदीस शरीफ में हमको बताया जा रहा है हमको किस टाइप का इंसान बनना है। याजूज माजूज, वो जहां जाते थे फसाद बर्पा कर देते थे, अल्लाह ताला ने उनको दीवारों के पीछे, अल्लाह ताला ने उनको ज़ुल्करनैन के जरिए से, अल्लाह सुभान व तआला ने उनको दीवारों के पीछे कर दिया, क्योंकि अल्लाह ताला फसाद वालों को जमीन में पसंद नहीं फरमाते। दुनिया में कुछ लोग हैं जो खैर बनकर आते हैं, अंबिया इकराम। अब अंबिया इकराम, सहाबा इकराम ताबईन, अल्हम्दुलिल्लाह। अब क़यामत तक वो सारे मोमिनीन जो इस जमीन पर खैर फैलाना चाहते हैं, वो सब इस दायरे में आ जाते हैं इंशाल्लाह। अल्लाह ताला हमको मफाती है खैर, खैर की चाबियां बना दे अल्लाह ताला। चाबी से क्या होता है, खुफल खुल जाता है, खैर के रास्ते खुल जाते हैं। आप बस, अच्छा ये मस्जिद का काम रुका हुआ है, ये लो भाई मसला रुकावट नहीं होना चाहिए, जहां उसको पेंडिंग इस्लाम का काम पेंडिंग नजर आता है, अरे शेख यहाँ पर लोग जो है ना भरदा भटके हुए, आप आइए जरा खुतबा दीजिए, चलिए मैं आ रहा हूँ, मेरे पास इल्म है, चलो मैं इल्म के जरिए से इस जगह पर खैर फैलाऊंगा। शेख यहाँ पर कुछ लोग हैं, इनके पास किताबें नहीं है, चलो मैं पैसा देता हूँ, चलो शेख यहाँ पर जो है कुछ लोग हैं जो खैर के रास्ते में रुकावट बन रहे हैं, मेरे पास ताकत है, पैसा तो नहीं है, इल्म तो नहीं, लेकिन मेरे पास ताकत है, चलो मैं ताकत के जरिए से तुम्हें साथ दूंगा। कोई कहता है नहीं, मैं चलो अच्छा मशवरा दे सकता हूँ, कोई अच्छा मशवरा दे सकता है, कोई अपनी ताकत का इजहार कर सकता है, कोई अपना माल दे सकता है, कोई अपना इल्म लगा सकता है, कम से कम कोई दुआ तो कर सकता है, कोई किसी के लिए हिम्मत अफजाई तो कर सकता है, कोई किसी को उभारने के लिए रास्ता तो बसा सकता है। भाई मैं तो नहीं कर सकता, फला अहले खैर है, देखिए उनसे मैं मिला देता हूं, आपको सवाब मिल जाए। इन्ना मिनन नासी नासन मफातीह लिलखैर, कुछ लोग दुनिया में ऐसे हैं जो खैर की चाबियां हैं, जहां जाते हैं वो खैर के ताले खोल के खजाने लुटा देते हैं, और वो लोग क्या करते हैं, जहां जाते हैं शर को दबा देते हैं। और कुछ ऐसे लोग हैं जो दुनिया में जहां जाते हैं शर फैला देते हैं, जब भी जाते हैं फितना मचा देते हैं और खैर का दरवाजा बंद कर देते हैं। मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह, पूरे अरब कंट्रीज
शिर्क की दलदल में फंसे हुए थे। हिंदुस्तान में कोई बड़ा यहाँ जो शिर्क हो रहा है इससे खतरनाक शिर्क तो पहले अरब कंट्रीज में होता था, मैं सिर्फ 300 साल पहले की बात कर रहा हूँ। शेख अब्दुल कादर जीलानी गफर अल्लाहु लहू का बुत बनाए थे, जैसे मंदिरों में बुत होता ना वैसा बुत बना लिए, तो उस बुत के सामने सजदा करते थे। इस लेवल पर शिर्क था। अल्लाह ताला ने मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह को मिफ्ताह खैर बना दिया, एक खैर की चाबी बनाकर अल्लाह ताला ने। आज भी हिंदुस्तान को एक मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब की जरूरत है। मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह इन जैसे इंसानों की आज हिंदुस्तान को बर्रे सगीर को जरूरत है, मिस्र को जरूरत है, जहां पर शिर्क फैलता जा रहा है। अल्लाह ऐसे इंसानों को पैदा कर दे, इन खुतबों के अंदर अल्लाह ऐसी जान ये रमजानुल मुबारक में सुनने वालों में ऐसा वलवला पैदा कर दे कि यहाँ का बैठने वाला हर कोई अल्लाह सुभान व तआला उसको मिफ्ताह खैर बना दे, इस हिंदुस्तान से शिर्क को बिदअत को मिटाने वाला बना दे अल्लाह। ये रमजान मुबारक आने वाला है। इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने जवाबुल काफी में कहा, जन्नत की चाबी ला इलाहा इल्लल्लाह है, अच्छे इल्म की चाबी तुम्हारा अच्छा सवाल और तुम्हारा अच्छा सुनना है, रहमत रुकी हुई है उसको वापस लाने की चाबी अस्तग़फिरुल्लाह। जैसे सूरह नूह में बताया गया, हसन बसीर रहमतुल्लाह अलैह के पास शख्स आकर का बच्चे नहीं हो रहे, कहा अस्तग़फिरुल्लाह कहो। खेती बाड़ियों में पानी नहीं आ रहा है, कहा अस्तग़फिरुल्लाह कहो। हर तरफ ड्रॉट ही ड्रॉट है, प्रॉब्लम है, मसाइल है, रुकावटें हैं, हसन बसीर रहमतुल्लाह अलैह ने कहा अस्तग़फिरुल्लाह कहो। उन्होंने कहा इनको भी आपने अस्तग़फिरुल्लाह कहा, इनको भी आपने अस्तग़फिरुल्लाह की नसीहत की, इनको भी आपने अस्तग़फिरुल्लाह की नसीहत की। तो हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने इरशाद फरमाया, कुरान मजीद की क्या वो आयत तुमको नहीं मालूम, फकुल्तुस्तग़फिरु रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा। मैंने उनसे कहा 950 साल मैंने उनसे कहा तुम माफी मांगो, तुम्हारे गुनाहों के 950 साल तुम्हारे गुनाहों को माफ करने वाला वहां बैठा हुआ है। 950 साल के गुनाह माफ कर सकता है, तुम्हारे तो 30-30 साल के, 10-10 साल के, 20-20 साल के गुनाह मायूस क्यों हो रहे हैं? मायूस होके खबरों पे जाके सजदे क्यों कर रहे हो? खबरों पे जाके सजदे करने से तुम्हारे गुनाह धुलेंगे नहीं, तुम्हारे गुनाहों में और इजाफा हो जाएगा। डर है कि वो जो ला इलाहा इल्लल्लाह वो भी टूट जाएगा अल्लाह के हाथ पर। ये शिर्क मत करो। ये गुनाहों को मिटाने का तरीका ये नहीं है कि खबरों को जाकर सजदा कर दो, नहीं, वो फत्ताह है, वो खैर का खोलने वाला है, वो चाबियों को नवाजने वाला है, वो बिगड़ी बनाने वाला है, वो बंद चीजों को खोलने वाला है अल्लाह सुभान व तआला। वो अल्लाह सुभान व तआला हर खैर के लिए, फकुल तस्तगफिरु रब्बकुम। नूह अलैहि सलातो वसलाम क्या कह रहे हैं? मैंने उनसे कहा सिंपल, तुम्हें 950 साल जो जो भी तुम्हारे गुनाह हुए हैं बस अस्तगफिरुल्लाह कहला करो, इन्नहु काना गफ्फारा, वो तो गफूर है, माफ करने के लिए तैयार। युरसिल समाअ अलैकुम मिदरारा, वो रुकी हुई बारिश को बरसा सकता है, व युमदिदकुम बि अमवाल व बनीना व यजअल लकुम जन्नात व यजअल लकुम अनहारा, वो तुम्हें बच्चे देने के लिए, वो माल देने के लिए, वो बागात देने के लिए तैयार है। मालकुम ला तरजून लिल्लाह वखारा, अरे तुमको क्या हो गया है कि अल्लाह के वखार का ख्याल नहीं रखते तुम लोग, और शिर्क में पड़े हुए हो, बिदात में पड़े हुए हो, उसकी नाफरमानी करने का गुमान आते ही हमारे अंदर से खौफ और वलवला पैदा हो जाना चाहिए। ये मत देखो कि मैं कौन सा गुनाह कर रहा हूँ, छोटा है ना, ये देखो कि किसके साथ मैं गुनाह कर रहा हूँ, किसके साथ के लिए अल्लाह की नाफरमानी कर, किसकी नाफरमानी कर रहा हूँ वो ख्याल करो। गलती छोटी या बड़ी है वो मत सोचो, अगर मैं गलती करूंगा तो किसकी नाफरमानी कर रहा हूँ। मालकुम ला तरजून लिल्लाहि वखारा, अल्लाह की अजमत का तुम्हें ख्याल क्यों नहीं आता? जब कोई छुप कर तुम्हारे दिमाग में कोई गलती का ख्याल आता है, उसका वखार उसकी अजमत को याद रख के उन गलतियों से हम दूर हो सकते। तो मेरा पहला पॉइंट ये था कि अपने आप को फायदा मंद बनाने की कोशिश करें। खैर जा भी हो, आप कोई भी आकर कहता है शेख जरा जाके इसको तबाह कर देंगे, जरा उसको वो कर देंगे, तो आप बोलिए शर की चाबी मत बनो, खैर की चाबी। आपको आकर कोई कहता है चलो जाके आप ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, तो ऐसे अक्सर क्या होता है, शैतान जल्दी साजिश करने वालों का साथ देने का दिल में ख्याल डालता है, तो आप बोलिए भाई
मैं आपके शर में साथ देने वाला, कोई खैर का रास्ता है तो बताइए। चलो आज जाके वो जमीन ले लेंगे, चलो आज जाके वो गुनाह कर लेंगे, चलो आज जाके वो फिल्में देखेंगे, चलो आज जाके फला जगह पर जाकर ये झूठ बोल देंगे। तो आप बोलिए भाई मैं शर का साथ देने वाला नहीं, मैं मिफ्ता है खैर बनना चाह रहा हूं, मैं मिफ्ता है शर नहीं बनना चाह रहा। ये पहला नुक्ता है। अगर हम रमजान मुबारक का इस्तकबाल करना चाहते हैं तो पहले तसव्वुर करें कि रमजान मुबारक होता क्या है, क्या मतलब है रमजान मुबारक के आने का, क्या आम महीनों में और रमजान मुबारक को क्या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी मसावी किया? जब रमजान नबी अकरम काना नबी अजवद الناس के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज्यादा दिल खोल कर दिया करते थे। जब रमजानुल मुबारक आता था तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरीहिल मुरसला, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक खुली हुई फायदामंद हवा की तरह, यानी कि और महीनों के मुकाबले में इस महीने का और एहतमाम करते थे। यह हदीस शरीफ से पता चल रहा है। इसका मतलब आम महीनों से ज्यादा इसके अंदर खैर में आगे बढ़ना चाहिए। आदमी मेंटली रेडी होना, जैसे एक फौज को बताया जाता है कि देखो पहाड़ है वहां पर दुश्मन है, तो वो और चालाक और चुस्त हो जाता है, वो और फुर्तीला हो जाता है। रमजान मुबारक आ रहा है, कौन? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हदीस में कह रहे जाकुम शहरु रमजान, जाकुम शहरु रमजान, आ गया रमजान। ऐसे खुशी से इजहार करते थे, वो आवाजें तो हमने नहीं सुनी, वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाजें तो हमने नहीं सुनी, लेकिन मुहद्दिसीन ने बड़ी मेहनत के साथ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस जज्बे को अल्फाज की शक्ल में हदीस की किताबों में डाल दिया है। ये हदीस पढ़ने के बाद हम ये तसव्वुर कर सकते हैं कि कौन सा महीना आ रहा, इस महीने के लिए मुझे कैसे प्रोग्रामिंग कर लेना चाहिए, कैसे मुझे चेंज करना चाहिए। रमजान मुबारक का तसव्वुर देने की कोशिश करता हूँ मैं कि रमजान मुबारक आने का मतलब क्या है, ताकि मैं मेंटली तैयार हो जाऊं कि किस टाइप का। तो इसको इस्तकबाल करने का पहला पॉइंट ये है कि मैं तौबा करके रेडी रहूं, अपने आप को मिफ्ता है खैर बनाने की कोशिश करूं। दो पॉइंट मिले मेरे अभी तक के खुतबे में, कितने पॉइंट मिले? दो पॉइंट इतना तो मिल गए कि मैं मिफ्ता है खैर बनूंगा, यहां से लेकर मरते दम तक खबर में जाने तक मैं कोई शर का साथ नहीं दूंगा। और ये रमजान मुबारक जो आ रहा है, अभी तक जितने गुनाह हैं तौबा करके अब मैं साफ सुथरा होकर इसका मैं इस्तकबाल करूंगा, गुनाहों की हालत में नहीं। अगर आप तौबा नहीं करें, खाली सोच लेते हम लोग तौबा करना है तो करते नहीं, ये तकब्बुर की अलामत है। ये इतना तकब्बुर, गलती हो गई है, गलती माफी मांगने का भी इरादा नहीं, इससे बढ़कर तकब्बुर और क्या हो। खाली सोचते हैं हाँ भाई करना चाहिए, हाँ भाई अरे क्या बोले भाई, अरे अच्छा बोले शेख, अच्छा बोले तौबा पे, बहुत अच्छा बोले आज, लेकिन ख्याल आ रहा है, लेकिन अमली तौर पे आ रहा है, तो ख्याल लेकर कुछ होने वाला नहीं है। ख्याल तो बहुत सारे गैर मुस्लिम को भी आ रहा है, कलमा पढ़ेंगे, कलमा पढ़ेंगे जन्नत में चले जाएंगे, ख्याल से कुछ भी नहीं होता। ख्याल वो ख्याल जो शऊरी ख्याल होता है, क्या करे सुफियान इब्ने उयैना, वो जो समझदारी वाला ख्याल होता है वो खुद ब खुद तौबा की तरफ इंसान को लाता है। वो ख्याल चाहिए, वो समझदारी वाला ख्याल, वो शऊर वाला ख्याल, वो प्रोग्रामिंग वाला ख्याल, वो समझ वाला ख्याल जो इंसान को प्रोग्राम करता है। जैसे एक रोबोट को प्रोग्राम किया जाता है, वैसे अपने आप को प्रोग्राम करना है। रमजान है, रमजान है, इसमें कोई भी घड़ी में अगर मैं गुनाह करूंगा तो फिर क़यामत में क्या जवाब दूंगा? नहीं नहीं, इसमें तो मुझे नेकियां बढ़ाना चाहिए। तो मिफ्ता है खैर बनना है इंशाल्लाह, और तौबा करके इसका इस्तकबाल करना है। तो खूब तौबा करिए। क्यों तौबा? तौबा बार बार कह रहा हूं क्योंकि उलमाए कराम कहते हैं कि अगर आदमी गुनाह में ज्यादा होता है तो उसको नेक कामों की तौफीक नहीं मिलती। नेक कामों की तौफीक कब नहीं मिलती? जब आदमी गुनाह में बहुत ज्यादा, क्या करे, कलकूजी मुजखिया, एक हंडी उल्टी होगी, समझे, अब आप नल के नीचे रख दिए, नल के नीचे रख दिए, अब आप 10 साल भी पानी बरसाएंगे तो क्या घड़े में पानी जाएगा? पानी घड़े में जाना है तो क्या करना पड़ेगा? हंडी को क्या करना पड़ेगा? उल्टी करनी, सीधा करना पड़ेगा। अगर आप उल्टी कर देंगे, जहां सुराख है वहां पर नहीं बल्कि उसका सुराख नीचे जमीन की तरफ कर देंगे, और ऊपर से अगर नल कितना भी पानी, अब कितने भी बयानात हो जाएं, कितने भी कुरान आप खत्म कर लीजिए, कितने भी तफसीर अटेंड कर लीजिए, वो जब तक वो दिल हंडी मुड़ी हुई है कुछ भी फायदा होने वाला नहीं। अब उसको सीधा करना है, उसको साफ करना है, सीधा करना है, तौबा करना है, रुजू करना है, पलटाना है, पलटना है, चेंज होना है। जब वो चेंज होगा, इतना सर कुरान और हदीस की एक आयत भी इंशाल्लाह असर करने के लिए तैयार, एक असर भी इंशाल्लाह, एक आयत भी, एक हदीस शरीफ भी इंसान को चेंज कर सकती है। अब रमजान मुबारक का तसव्वुर देने की कोशिश करता हूं मैं आपको।
रमजानुल मुबारक देखिए आप, उसकी सहरी भी उसके सुबह का टाइम भी बरकत वाला है, उसका शाम का टाइम भी बरकत वाला है, और उस रमजानुल मुबारक की रातें भी बरकत वाली हैं, उस रमजानुल मुबारक का दिन भी बरकत वाला है, उस रमजानुल मुबारक का पहला दहा, दूसरा दहा, तीसरा दहा, ये सब खैर और बरकत सब जहन्नम से आजादी का। सिर्फ पहला दहा रहमत का नहीं, ज़ईफ हदीस, पहला दहा रहमत का, दूसरा दहा मग़फ़िरत का, तीसरा दहा जहन्नम से आजादी का, ज़ईफ रिवायत है। सही रिवायत क्या है? पूरा दहा रहमत ही रहमत। क्यों? इसलिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुनन नसाई की रिवायत यह है कि अल्लाह ताला रमजानुल मुबारक में ना जाने कितने ही लोगों को जहन्नम से आजाद कर देते हैं, वज़ालिका कुल्लु लैलतिन, और ये जहन्नम से आजाद करने का सिर्फ आखिरी दहे में नहीं बल्कि हर रात, रमजान मुबारक की क्या होता है? हर रात में होता है। इसका मतलब से आखिरी दहा नहीं, हर रात में होता है। अब जहन्नम से आजादी मिल जाना, इससे बढ़कर और रहमत क्या चाहिए? इससे बढ़कर और मगफिरत क्या चाहिए? तो रहमत ही रहमत, मगफिरत ही मगफिरत, जहन्नम से आजादी आजादी, पूरे का पूरा महीना। मैंने कहा था कि इसकी सहरी का टाइम भी बरकत वाला है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तसहरु, सहरी कर लिया करो। और एक रिवायत में क्या है, अल्लाह सुभान व तआला इन्नल्लाह व मलाइकातुहु युसल्लूना, कि अल्लाह और उसके फरिश्ते क्या करते हैं, सलामती भेजते किस पर, अलल मुतसहरीन, सहरी करने वालों पर। ये वर्ड कहां पर आया जानते हो? कुरान मजीद में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला क्या करते हैं, रहमत भेजते हैं। तो आपको आता है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या इज्जत मिली, नहीं आपको खुशी होती, माशाल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह ने क्या मर्तबा दिया। सेम अल्फाज में कह रहे हैं, सहरी करने वालों पर अल्लाह सुभान व तआला अपनी रहमतें भेजते हैं। 12 बजे 1 बजे तक जगते, 2 बजे तक जग के खा के सो जाते, ना फजर ना सहरी, फिर उठते हैं असर के टाइम पर। ये रोजा रखने वाले और ईमान वालों का रास्ता नहीं, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन सौम रमजाना, सही बुखारी हदीस नंबर 1900 से पढ़ते जाइए, हदीस नंबर 1900 से लेकर 245 तक पूरे रोजों से मुतालिक है। मन सौम रमजाना, रमजान का रोजा कैसा रखो, बोले खाली भूखा प्यासा होकर नहीं, ईमानम वहतसाबा, ईमान की हालत में होना, शिर्क में होना चाहिए। ताज्जुब होता रमजान मुबारक में भी लोग जाकर शिर्क कर देते, फिर कहां से रहा उनके रोजे का कोई फायदा नहीं। रमजान मुबारक में भी लोग बिदअतें करते हैं, ये कुरान में शेख में कुरान पढ़ा हूं किसको बख्शाऊं, ये कुरान रमजान में खूब कुरान पढ़ते और बख्शाते रहते, मैं बोला बख्शने वाला कौन है? अल्लाह सुभान, आप कब से बख्शने वाले हो गए भाई? इतने ज्यादा नेक के अल्लाह ही बन जाना चाह रहे, इतने भी ज्यादा नेक मत बनिए कि अल्लाह ही बन जा रहे। अल्लाह ने अच्छा बंदा बने तो बस है, नहीं मैं बख्शता हूँ इसको, बख्शता अब माशाल्लाह बहुत एकदम अल्लाह बन जा रहे एकदम, नहीं गफूर अल्लाह ही है। बख्शने वाला कौन है? अल्लाह सुभान व तआला है। इनको बख्श दिया, इनको बख्श दिया, नहीं गलत बात है, नहीं ये तो दुआ ही है ना, नहीं नहीं ये अमल है, दुआ नहीं। क्या आप दूसरी तरफ से नमाज पढ़ सकते? नहीं पढ़ सकते। भाई आते आते जरा मेरी भी जोहर की पढ़ लो भाई, जरा मैं सो जाता हूँ, नहीं बोल सकता, नहीं बोल सकता, जरा मेरी तरफ से अभी सूरह कहफ पढ़ रहे, जरा नींद आ रही, मेरी तरफ से सूरह कहफ पढ़ लो, बोल सकते क्या? नहीं बोल सकते। फिर मरने के बाद अचानक ऐसा का सिस्टम चेंज हो जा रहा, ना नमाज पढ़ सकते ना कुछ चीजें दूसरी तरफ से आप नहीं कर सकते, दलील होना पड़ता। आज मैं सांस नहीं ले तो मेरी तरफ से सांस ले लो, बोल सकते क्या? कुछ चीजें आपको करना पड़ेगा, नमाज पढ़ना पड़ेगा, रोजा रखना पड़ेगा, इनको इनको बख्शाने का सिस्टम ही नहीं है। तो रमजान मुबारक आते ही सबसे पहले लोग समझते जाके खबरों की ज्यारत करना, शिर्क करना, बिदत करना, इसको अमल समझते। ये अमल साले नहीं, ये अमल ताले है। ताले माने बुरा अमल, अमल करना है, अमल साले करना है। ईमान के बाद क्या है? इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलू, आयत खत्म नहीं हुई, व अमिलुस सालिहात, अमल सालेह करना है। अमल सालेह का मतलब यह है कि वो शिर्क से पाक होना है, अमल वो बिदत से पाक हो। इलिजिबल डीड, इलिजिबल डीड, कौन से अमल इलिजिबल होते हैं? जो शिर्क से पाक हो, जो बिदत से पाक हो। इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात। तो रमजानुल मुबारक जब आता है तो कह रहे हैं सहरी करने वालों पर अल्लाह सुभान व तआला की तरफ से रहमतें हैं, और ये पूरा रमजानुल मुबारक हमारे लिए रहमत। इफ्तार के टाइम पे क्या कहा गया? मेरी उम्मत खैर पर रहेगी जब तक वो टाइम पर इफ्तार करेंगे, देर नहीं करेंगे। जल्दी का मतलब टाइम से पहले नहीं, टाइम पर है।
इसका मतलब इफ्तार भी बरकत वाला हो गया। और एक हदीस शरीफ, जो अहादीस में पेश कर रहा हूं मेरे दूसरे बयानों में उसके पूरे हवाले ऑथेंटिक, के अल्लाह सुभान व तआला उसकी दुआ कबूल करता है, रोजेदार की दुआ कबूल करता है, यानी कि सहरी से लेकर इफ्तार तक दुआ कबूल होती है। कई लोगों के दिमाग में क्या बैठा हुआ है, सिर्फ इफ्तार के वक्त पर इसीलिए क्या करते हैं, असर में टाइम पास नहीं हो रहा बोल के क्रिकेट खेलते, गेम खेलते, टीवी देखते हैं। अरे लोग बोले क्या भाई आप दुआ नहीं कर रहे, अरे अभी इफ्तार को टाइम है ना। लोगों के दिमाग में क्या बैठा हुआ, इफ्तार के वक्त पर दुआ कबूल होती है। ज़ईफ हदीस, ऑथेंटिक हदीस नहीं है। कुछ उलमा ने कहा भी है तो वो इख्तलाफी है, लेकिन ऑथेंटिक हदीस क्या है, रोजेदार की दुआ कबूल होती है। रोजेदार कब से रोजा रखता है, सहरी से लेकर इफ्तार तक, पूरा दिन व्यस्त करने की क्या वजह है। देखिए रहमत ही रहमत, बरकत ही बरकत है, रातें भी रहमत और बरकत वाली। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर रात ना जाने कितने ही लोगों के लिए जहन्नम से आजादी का परवाना लिख देते हैं, रातें भी रहमत वाली हो गई। अब जबान, दिमाग, कान, देखिए कैसा हदीस शरीफ में बताया जा रहा है, मल्लम यदा कौल दूरी, जो आदमी झूठ बोलने से ना रुके, वल अमल बिही, झूठे काम करने से, फ्रॉड काम करने से अपने आप को नहीं रुकाता, फलैस लिल्लाह हाजतुन, अल्लाह को जरूरत नहीं ऐसे आदमी की, अन यदा तअमहु व शराबहु व शहवत, कि वो आदमी खाना छोड़ दे, पीना छोड़ दे, शहवतें छोड़ दे, नहीं नहीं, ये कान पे भी ख्याल रखना है, ये आंख पे भी ख्याल रखना है, ये जबान पे भी ख्याल रखना है, ये अंदर का जो ढांचा है, जो दिमाग है ना, इस पे भी ख्याल रखना है कि मेरे गंदे ख्यालात, ये मेरा गंदा सुनना, ये मेरा गंदा देखना, ये मेरा ये गंदा बोलना, इन सब पे मैं रुकावट करते हुए अल्लाह और उसके ये खैर, मेरा कान खैर वाला, मेरी आंख खैर वाली, मेरा भेजा खैर वाला, मेरी सोच खैर वाली, मेरी जबान से निकलने वाली हर बात खैर वाली, मेरे जिस्म की हर अदा खैर वाली, इससे कोई शिर्क ना निकले, इससे कोई बिदात ना निकले, इससे कोई इंसानों को तकलीफ देने वाली बात ना निकले। साइंसदान कहते हैं अगर कोई आदमी मुसलसल 30 दिन या 20 दिन, 20 अभी माशाल्लाह से, अगर 20 के हिसाब से तो 9 दिन ज्यादा है माशाल्लाह हमारी ट्रेनिंग तरबियत, अगर कोई 20 से 30 दिन के दरमियान किसी चीज को मुसलसल करेगा तो उसकी हैबिट बन जाती है, उसकी आदत बन जाती है। अगर रमजान मुबारक में मैं अपने जिस्म के हर अदू पे नजर रखूंगा तो इंशाल्लाह क्या मैं मिफ्ताह खैर बन सकता हूँ कि नहीं बन सकता हूँ, इंशाल्लाह मिफ्ताह खैर बन सकते हैं इंशाल्लाह। और इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं, यूं तो इंसान की फितरत में अल्लाह से करीब होने का बड़ा जज्बा मौजूद है, लेकिन शैतान दरमियान में डिस्टर्ब करते रहता है, वो अल्लाह के करीब जाने नहीं देता। फितरत में है कहीं जाके सजदा करना, सही रास्ता नहीं मिला तो लोग जाके क्या करते हैं, मंदिरों में सजदा करते हैं, गुफाओं में सजदा करते हैं, क्योंकि उनको सही रास्ता नहीं मिला, लेकिन उनकी फितरत में क्या मांग है। जो खुदा का इनकार करने वाला है वो अपनी अकल को सजदा करता है, अकल की मानता है, जो ह्यूमैनिटी करता है वो इंसानियत के सामने सजदा करता है, यानी कहीं ना कहीं झुकने की इंसान के फितरत में मांग रख दी गई है। इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह कह रहे हैं, यूं तो इंसान के फितरत में कहीं ना कहीं जाकर झुकना और किसी का महबूब बनने का बड़ा शौक पाया जाता है, पूरे इंसानों को अल्लाह सुभान व तआला का महबूब बनने का बड़ा शौक होता है, लेकिन शैतान आकर डिस्टर्ब करता है, किसी को कुफ्र की वादी में ले जाता है, किसी को बिदअत में ले जाता है, किसी को शिर्क में ले जाता है। तो अल्लाह ताला ने बंदों की सहूलत के लिए क्या कर दिया, रमजान मुबारक में जिनों और शैतानों को कैद कर दिया। अब बंदा ये तो नहीं भाई शैतान बोल के अब कुछ भी शैतान पर नहीं डाल सकता, अब देखना है कि ईमान की खबर लेना है कि ईमान वाकई अगर ताजा रहेगा तो आप देखिए जैसे रमजान मुबारक आता है तो हमारे अंदर एक जज्बा बढ़ जाता है। कैसे बढ़ता है, इसका मतलब निकला कि वो जो डिस्टर्ब करने वाला जो शैतान है वो जब चला गया, वो फितरत की जो मांग है ना वो उमड़ उमड़ कर बाहर आती है, वो चिंगारी शोला बनने की कोशिश करती है, उसको अगर आप सही रास्ता नहीं देंगे तब तो फिर आप गुमराही के रास्ते पर चले जाते हैं। इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह कह रहे हैं, रमजान मुबारक आने से पहले अगर आप गौर करके देखो तो वो जज्बा नहीं होता, लेकिन रमजान मुबारक आता है तो फिर जज्बे के अंदर इजाफा हो जाता है, क्योंकि अल्लाह की रहमत जब मस करती है तो आदमी के ईमान और अमल का वलवला बढ़ जाता है, जज्बा बढ़ जाता है उसका। रमजान मुबारक क्या है, ये रमजान मुबारक वो है, नबियों का जितना मिशन शुरू हुआ ना ये रमजान मुबारक से,
नबूवत के जितने काम जो खैर के शुरू हुए ना इस रमजान मुबारक से, दुनिया में जितनी किताबें नाजिल हुई नामों के साथ जो हम जानते हैं, वो रमजान मुबारक में पहला दहा में इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर जब सहीफे नाजिल हुए तो पहला दहा था। और इसी तरीके से तौरात जब नाजिल हुई तो उस वक्त पर वो रमजान मुबारक था। इंजील और जबूर जब नाजिल हुई तो वो दूसरा दहा था। कुरान मजीद जब नाजिल हुआ तो वो आखिरी दहा था। लैलतुल कदर कब आती है? आखिरी दहा। ये रमजान मुबारक क्या है? इसके अंदर कुरान मजीद। तसव्वुर करिए, इस महीने को अल्लाह ने इतने आसमान से किताबें उतारने के लिए अल्लाह ने चुना हो तो इस महीने की कुछ तो खुसूसियत होगी ना, सोच पैदा करना। अरे हाँ, इसकी खुसूसियत ये है, जब इसकी खुसूसियत ये है, जब अल्लाह इस महीने को तवज्जो दे रहा है, अंबियाए कराम इसको तवज्जो दे रहे हैं, मेरे ईमान का हिस्सा है अल्लाह पर ईमान लाना, फरिश्तों पर ईमान लाना, किताबों पर ईमान लाना, रसूलों पर ईमान लाना, आखिरत पर ईमान लाना और तकदीर के अच्छे और बुरे होने पर ईमान लाना। ये छह चीजें भी देखिए रमजान मुबारक से इसकी शुरुआत हो रही है। अल्लाह उतारने वाला, रसूलों को रसूल बनाने वाला इस महीने में, किताबों को उतारने वाला, इन्ना अंजलनाहु फी लैलतिल क़द्र, तकदीर के फैसले इस महीने में हो रहे हैं, तनज़्ज़ुलुल मलाइकतु वर्रूह, फरिश्ते इसमें नाजिल हो रहे हैं, हर रात में जहन्नम से आजादी का परवाना इसमें लिखा जा रहा है। क्या ईमान के छह अरकान नजर नहीं आ गए इस महीने के अंदर? इस्लाम के पांच अरकान भी इसमें नजर आते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, तौहीद अगर होगी तो ईमान कबूल होगा, ईमान कबूल होगा तो रोजा कबूल होगा। सलाह, इसमें तो और महीनों के मुकाबले में तरावी का और क़यामुल लैल का हम इजाफा कर देते हैं, इसका मतलब सलाह का बड़ा गहरा ताल्लुक है। रोजे तो रखते ही रखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इस्लाम के कितने अरकान है? पांच अरकान। ईमान के छह अरकान है, तौहीद, शहादत अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, वो है तो रोजा कबूल होगा ना। सलाह, सौम, ज़कात, हज। अब एक आदमी कह, रमजान में तो हज नहीं होता ना शेख, अब आपकी बात तो डिस्प्रूव होगी ना, रमजान मुबारक में तो हज नहीं होता। सुन लीजिए हदीस शरीफ सही बुखारी की, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो रमजानुल मुबारक में रोजा रखे, जो रमजानुल मुबारक में उमरा करेगा, वो मेरे साथ हज करने का सवाब पाएगा। इस्लाम के पांच अरकान, ईमान के छह अरकान का इस रमजान मुबारक से बड़ा गहरा ताल्लुक है। ये वो रमजान मुबारक आने वाला, ये रमजानुल मुबारक जिसके अंदर अगर हम अपनी मगफरत करा ले, अपने आप को पवित्र करना चाहें, पाक करना चाहें, तो यकीनन ये रमजान मुबारक हमारे लिए नियामत बनकर आएगा, वरना कयामत में ये रमजान मुबारक हुज्जत बनकर आ सकता है। कितने ऐसे लोग थे जो रमजान मुबारक लास्ट ईयर हमारे साथ नमाजें पढ़े, हमारे साथ उन्होंने इफ्तार किया, लेकिन आज वो हमारी सफों में नहीं है। आप चाहें तो बिल्कुल नहीं ला सकते, खबरों में जा चुके हैं। कितने ऐसे लोग हैं जो बेड पर तिल मिला रहे, काश के मौका मिले मस्जिद में जाकर मैं सजदा करना चाहता हूँ, लेकिन नर्स डॉक्टर कहता है नहीं नहीं आप इधर ही नमाज पढ़ लीजिए मस्जिद जाने। अल्लाह ने पैरों में ताकत दी है। मैंने कहा ना, हर चीज के अंदर खैर बना, यहाँ तक कि अपना ठहरना भी बात है। रमजान अल्लाह बंदे के ठहरने को भी पसंद करते, रमजान में बंदे के ठहरने को अल्लाह पसंद करते, रमजान में अल्लाह ताला बंदे की बदबू को पसंद करते, बंदे की अल्लाह ताला रमजान मुबारक में खाली पेट को पसंद करते हैं। रोजा रखते तो क्या होता है, पेट क्या हो जाता है, खाली होता है, भूख लगती है ना, अल्लाह को बहुत पसंद है। जो बदबू निकलती है, लखालूफु फमिसाई में अत्यबु अंदल्लाह में रेहिल मिस, अल्लाह के पास उसके अंबर से भी ज्यादा खुशबूदार बदबू का यह हाल है तो रोजेदार का की इज्जत कितनी होगी। बदबू की इतनी इज्जत है तो रोजेदार की कितनी इज्जत होगी, अंदाजा लगाइए। वो अल्लाह वहां से महबूब बंदों की फहरिस्त, ये रमजान मुबारक हमको अल्लाह से महबूब बनाने आया। क्या हम महबूब बनने के लिए तैयार हैं या नहीं, ये सोच पैदा हो जाएगी तो सुफियान बिन उयैना रहमतुल्लाह अलैह का जुमला मुकम्मल होता हुआ नजर आ रहा है कि वकीनन आदमी जब सोचेगा, हाँ भाई सोचेंगे नहीं तो वो महीना ये महीना सब बराबर है, इसमें भी झूठ बोलो, इसमें भी बालों, अभी आप रोजा क्यों नहीं रखते? कह रहे नहीं शेख, मेरा कारोबार का झूठ बोलने का बहुत रहता, मैं नहीं चाह रहा हूँ कि झूठ भी बोलूं रोजा भी रखूं, मैं रोजे को खराब करना नहीं चाहता। रोजा खराब नहीं होता, आप चाहे रोजा रखो या ना रखो, अल्लाह की शान में कुछ इजाफा होने वाला नहीं है। तुम ये क्यों सोच रहे हो कि मैं चूंकि झूठ नहीं छोड़ सकता लिहाजा मैं रोजा नहीं रखूंगा, ये क्यों नहीं कहते चूंकि मुझे रोजा रखना लिहाजा मुझे झूठ छोड़ना है? ये रोजा तो तुम्हें से नेक बनाने आया है, पाक बनाने आया है।
ये रमजान मुबारक में सोच पैदा होना बहुत जरूरी है। जब आदमी जैसा सोचता है वैसे तैयारी करता है। ये रमजान मुबारक के बारे में मैंने आपको फजीलत दी, कहा फजीलत बताई कि ठहरना भी अल्लाह को पसंद। हम ठहरते जा जाकर टिकट के लिए ठहरते हैं, वेटिंग के लिए ठहरते हैं, क्यू में ठहरते हैं, क्या लेने के लिए, कभी बर्गर लेने के लिए, कभी कोई चीज खाने के लिए ठहरते हैं। और जो तकब्बुर वाले बादशाह होते हैं ना, वो अपने अतराफ में पंखे हिलाने वालों को ठहराया करते थे और देखते इतने लोग ठहरे हुए, इतने का मतलब तकब्बुर। लेकिन ये तकब्बुर किसके लिए जेबा देता है? अल-किबरु रिदाई, ये तकब्बुर की जो चादर है अल्लाह सुभान अल्लाह, अल-किबरु रिदाई। ये तकब्बुर लोग कहते थे इतनी देर तक ठहरा, कितने, दो घंटे, कितना ठहरा, इतनी देर ठहरा है सर, अब तो पूरा कर दो। हाँ ठीक है पूरा, यानी ठहरना उसको पसंद है। तकब्बुर वाले बादशाह को क्या, लोगों का ठहरना बहुत पसंद होता है। लेकिन ये तकब्बुर की ज़ेबा देता है अल्लाह सुभान व तआला को। आप तरावी में क़ियामुल लैल में क्या करते हैं, मन क़ामा रमज़ान, जो रमजान मुबारक में क्या करे, ठहरा रहे, पैरों में दर्द हो रहा तो याद करे नहीं नहीं मैं अल्लाह के लिए ठहरा हूँ। तसव्वुर, आप जैसा सोचते ना, सोचते ही दर्द ही चल जाता। अगर आप अरे मैं बहुत देर तक ठहरा हुआ हूँ, अब जाके वो टीवी का देखना है, वो मैच देखना है, वो मुझे वो काम बाकी है, बोले तो अभी दो मिनट में दर्द शुरू होता। नहीं नहीं मैं अल्लाह के सामने ठहरा हूँ। दुनिया के लोग बादशाहों के सामने ठहरते, मैं अल्लाह के सामने ठहर के बताऊंगा। मैं मामूली मामूली चीजों के लिए लोग खतार बना के ठहरते, मैं अल्लाह के सामने ठहरा हूँ। अपनी दुहाई देने के लिए बादशाह के दरबार के बाहर वो जंजीर पकड़ के औरत रात भर ठहरती थी उस जमाने में, तो बादशाह सुबह में आकर उसकी मांग पूरी करता था। तो लोग कहते वहां जाके ठहर जाओ तुम्हारे काम हो जाते, बोलते रहे जाके वहां ठहर जाओ भाई काम हो जाते, देखते रहे वो मिनिस्टर के पास जाके ठहर के रहा काम हो जाते। नहीं नहीं हम कहेंगे ये बातें सब अल्लाह ताला के, मैं ठहरूंगा। और लोग क्या करते हैं, रमजान मुबारक आते हैं, 20 रकात पढ़ना या 8 रकात पढ़ना, एक पारा पढ़ते हैं, कोई 20 रकात में पढ़ता है, कोई 8 रकात में पढ़ता है। लेकिन हदीस शरीफ में क्या बताया जा रहा है, अगर मैं 20 रकातें करूंगा तो ज्यादा क्या हो जा रहा है मेरे से, ठहरना कम हो रहा है, रुकू सजदे ज्यादा हो जा रहा है। लेकिन मैं अगर एक पारा 8 रकात में पढ़ूंगा तो ठहरना ज्यादा हो जाएगा, अफजल को शामिल हुआ ठहरना। 8 रकात, एक पारा इधर भी पढ़ रहे दूसरा भी जाके पढ़ रहे, लेकिन वहां पर ठहरना कम हो रहा। अभी शुरू होता है कि नहीं, अल्लाहु अकबर रुको में चल जा, ठहरना ही नहीं हुआ अभी, क्यों, देखिए 20 रकात पूरे करना है, 20 रकात पूरे करना है। सुन्नत 8 रकात, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत क्या है, 8 रकात है। सुन्नत का एक फायदा क्या है, 8 रकात भी मिल रही है आपको और क़याम भी लंबा मिल रहा है, तो क्यों ना मैं सुन्नत पूरी करूं। और ये 20 रकात सुन्नत से साबित भी नहीं, ज़ईफ रिवायत है, यहां तक कि उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तरह मंसूब करते हैं, उनसे भी साबित नहीं है, उनसे भी साबित नहीं है। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से भी क्या साबित है, 8 रकात। जब सहाबा से साबित है, खुलफाए राशिदीन से साबित है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और इसमें क़याम भी लंबा हो रहा है, बाद लोग क्या करते हैं अरे 8 रकात पढ़े तो बहुत लंबा ठहरना पड़ता ना शेर, नहीं समझे आप, वही ठहरना ही तो इबादत है, वही तो असल चाहिए ना। अच्छा वो नहीं मालूम था मेरे को, अब ठहरता हूँ। अरे यही तो है कि तुम अल्लाह को तकब्बुर अल्लाह का हवाले कर रहे हो, अच्छा ये मतलब है, अब तो 2-2 घंटे भी ठहरेंगे, अब मैं पूरी रात, नहीं नहीं तभी नहीं, गुलू मत करो, जितना कहा गया उतना कर सकते, ज्यादा जज्बे में गुलू भी नहीं होना चाहिए, ना गुलू, ना बिल्कुल खुलू होना चाहिए, ना खाली होना चाहिए। अपना बयान खत्म करने से पहले टिप देता हूं मैं, रमजान मुबारक में चूंकि कुरान मजीद का महीना है, रमजान को इतनी अहमियत मिली क्यों, कुरान मजीद के नाजिल होने की वजह, रोजों की वजह से नहीं, कुरान मजीद के नाजिल होने की वजह से रमजान को इतनी बड़ी फजीलत मिली। शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फीहिल कुरान, शहर रमजान अल्लज़ी फीही तसूमून, ये रमजान मुबारक का महीना इसलिए ज्यादा है मैं क्योंकि तुम इसमें रोजा रखते हो, नहीं नहीं रमजान मुबारक का महीना इसलिए ज्यादा अजीम है क्योंकि इसके अंदर कुरान मजीद नाजिल हुई, इसमें तो इंजील भी नाजिल हुई, इसमें जबूर भी नाजिल हुई, इसमें सूफ़े इब्राहिम भी नाजिल हुए, इसके अंदर तौरात भी नाजिल हुए, लेकिन इसकी फजीलत उस वक्त पर खास तौर से बढ़ गई जबकि कुरान मजीद नाजिल। तो कह रहे फमन शहीदा मिनकुम अश्शहर फलयसुम, ऐसा महीना जो पाले जिसके अंदर कुरान में नाजिल हुआ उसको रोजा रखना चाहिए, रोजे का हुक्म बाद में आया, रोजे का हुक्म बाद, इसका मतलब इसकी फजीलत कुरान मजीद की हुई। तो अपना पहले ईमान मजबूत करना है, शिर्क से पाक करना है, बिदत से पाक करना है, ये पहला काम। दूसरा है अपने अमल को इलिजिबल बनाना है, झूठ दगाबाजी हर तरह से मिफ्ताह है खैर बनना, पूरे जिस्म को मिफ्ताह है खैर चुन चुन कर बनाइए
और शिर्क और बिदत से पाक, हराम चीजों से पाक, फराट से पाक, हर एक एतबार से साफ करके अमल को करें। अमल में भी खास तौर से कोसा अमल, कुरान मजीद पढ़ने वाला अमल। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तिर्मिजी शरीफ हदीस नंबर 2910 के मुताबिक क्या कह रहे हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन क़रा हरफ़ मिन किताबिल्लाह, जो कुरान मजीद से एक हर्फ पढ़ लेगा तो उसको फलहु हसना, तो उसको एक नेकी मिलेगी। वल हसनतु बिअशरी अम्सालिहा, और एक नेकी को मैं बढ़ाकर कितना दूंगा, 10। यानी मतलब क्या निकला, फिर क्या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, मैं अलिफ लाम मीम को हर्फ नहीं कह रहा हूँ, अलिफुन हर्फुन व लामुन हर्फुन व मीमुन हर्फुन। अब अंदाजा लगाए, अल्फाबेट गिनने की कोशिश करें तो एक पारे में लगभग कितने अल्फाबेट होते हैं, अंदाजे के मुताबिक 7000 एक पारे में अगर 7000 अल्फाबेट्स है तो 7 को 10 से मल्टीप्लाई करिए, कितना हो गया, 70000 हो गया। फिर आप अगर आप उसको और कैलकुलेट करते जाएंगे पूरे 10 पारे, फिर उसके बाद 20 पारे, फिर उसके बाद 30 पारे, एक कुरान मजीद के पूरे अगर आप मिलाएंगे तो आखिर में कितने नेकियां मिलती, 21 लाख नेकियां बनती है। मैं सिर्फ इस हदीस शरीफ को समझने की कोशिश कर रहा हूँ, 21 लाख नेकियां मिल जाएंगे आप अगर 2 कुरान खत्म कर लिए, 3 कुरान, एक दहा में कुरान, दूसरे दहा में और एक मरतबा कुरान मजीद पढ़ लिए, तीसरे दहा में और एक कुरान मजीद पढ़ लिए, तो कितने हो जाएंगे पूरे मिलाकर, 21 और फिर 21 लाख, 63 लाख नेकी आपके पास जमा होगा। अब आप कहेंगे भाई नेकियों का मतलब क्या है, समझने की कोशिश करें क्या नेकी में मतलब क्या है। लोग क्या कहते हैं भाई नमाज में रफूल यदैन, लोग बोलते हैं अरे भाई शेख रफूल यदैन करे तो नेक, रफूल यदैन करे पर भी नमाज हो जाती क्या, तो मैं उनसे कहता हूं नेकी छोड़ दे तो कयामत में अच्छा है क्या, ऐसा पूछता हूं मैं, कयामत में नेकी छोड़ दे तो अच्छा है क्या, नहीं भाई, क्योंकि कयामत किसको कहते हैं, सूरह मारी सूरह नंबर 70 में अल्लाह सुभान व तआला इरशाद फरमा रहे, युबसरूनहुम, जब जहन्नम का थोड़ा मंजर दिखाया जाएगा हशर के मैदान में तो सूरह अरे बाबरे इसको जहन्नम कहते हैं, पूरे डर जाएंगे, उसके बाद हाल हर कोई सेल्फिश हो जाएगा। हशर के मैदान में जहन्नम का थोड़ा सा मंजर दिखाया जाएगा तो पूरे के पूरे सेल्फिश हो जाएंगे, कौन बाप तक सेल्फिश हो जाएगा, बाप माँ बेटा सब सेल्फिश हो जाएंगे। यवद्दुल मुजरिमु लौ यफ्तदी मिन अज़ाबि यौमिइज़िन बिबनी व साहिबतिही व अखी व फसीलतिही लती तुवी व मन फिल अर्ज जमीअन थुम्मा युंजीही कल्ला। यानी इस आयत में जो बताया जा रहा मंजर ये है, वो समझ गए ना, नेकियों का जज्बा बढ़ जाता है इंशाअल्लाह। एक बाप है उससे पूछा जाएगा तुझे इस शर्त पे जन्नत में डाल दिया जाएगा कि तेरे जो नेकियां हैं तेरे जो बुराइयां हैं ना वो बेटे पे डाल देंगे और इस बेटे को जहन्नम फेंक दिया जाएगा, तुझे जन्नत में डालेंगे लेकिन कंडीशन क्या है कि तेरे बेटे को कहां डालेंगे, जहन्नम में डाल देंगे। उस दिन बाप भी इतना सेल्फिश हो जाएगा, बोलेगा बेटे को डालो जहन्नम में, मुझे जहन्नम में नहीं जाना है, उतना सेल्फिश। यवद्दुल मुजरिमु, उस दिन मुजरिम कहेगा यफ्तदी, यवद्दुल मुजरिमु लौ यवद्दुल मुजरिमु लौ यफ्तदी मिन अज़ाब यौम इज़िन बिबनी, अपने बाप बेटे को व साहिबती बीवी को व अखी अपने भाई को, कहेगा मेरा पूरा फिदिया या बच्चे को ये फिदिया की शक्ल में मेरी तरफ से मेरे गुनाहों के बदले में फिदिया होना है ना तुमको, तो ये मेरे बच्चे को ले लो फिदिया के तौर पर, ये मेरी बीवी को ले लो, सबको जहन्नम में फेंकने रेडी हो जाएगा लेकिन अपने आप को जहन्नम में ले जाने। हम तो दुनिया में बड़े सेल्फिश होते हैं, मैं मेरे बीवी बच्चे, अब बाहर जाकर किसको सता रहे हैं, किस कहां से पैसा ला रहे हैं कुछ भी नहीं मालूम, मैं मेरे बीवी बच्चे डेवलप हो गए तो बस है। यही बच्चे कयामत दिन जहन्नम में ले जाने वाले भी बन सकते हैं। सूरह तगाबुन में क्या कह रहे हैं, तगाबुन घाटे वाला सौदा, क़यामत क्या है घाटे वाला सौदा, कैसा घाटा है देखिए आप गीबत करते हैं, गीबत करते हैं, गीबत किसी करते हैं, अच्छे की करते हैं बुरे की करते हैं, दार बातें बुरे की करते हैं, महबूब की तो गीबत नहीं करते ना। अब क्या होता है क़यामत के दिन, ये जो बुरा होता है ना आपके नेकियां पूरे किसको चले जाती है, जिसके आप गीबत कर रहे हैं उसको चले जाते हैं, कितना घाटे का सौदा है, आपके प्यारे प्यारे नेकियां क़यामत में उसको जाएंगे जमीन में जिसको आप सबसे ज्यादा नापसंद करते हैं उसको चले जा रहे हैं।
یہ تغابن اللہ تعالیٰ فرما رہے سورہ نمبر 64 تغابن, سورہ کا نام تغابن, وہ قیامت ہے جس کے اندر کون فائدہ اٹھائے گا کون گھاٹا ہوگا نہیں معلوم. یہ دنیا کے اندر سوچ سمجھ کے لائف گزارو, عقل مند وہ ہے جو عقل مند متقی انداز میں سوچ سمجھ کے لائف گزارے. لوگ کہتے ہیں رفع الیدین کرنے سے نیکی, مجھے تعجب ہوتا ہے سوال کیسا سوال ہے بھائی, تم مانتے ہو سنت؟ ہاں میں مانتا ہوں سنت, میں مانتا ہوں سنت, پھر پرابلم کیا ہے؟ نہیں اگر چھوڑے تو نماز ہوتی کیا؟ بھائی نماز ہوتی نہیں ہوتی, آپ کو نیکی ہونا نہیں ہونا. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ایک مرتبہ ہاتھ اٹھائے تو کتنے نیکیاں ملیں گے؟ 10, کیونکہ 10 انگلیاں حرکت میں لا رہے ہیں آپ, تو اللہ تعالیٰ کتنے نیکیاں دیں گے آپ کو؟ 10 نیکیاں دیں گے. قیامت میں بیوی ایک نیکی دینے تیار ہے کیا؟ بھائی ایک نیکی دینے؟ یہ چھوڑو فقہی مسئلے, آ جاؤ کتاب و سنت اتباع کے مطابق, یہ فقہ کے حساب سے سمجھنے کی کوشش کریں گے اگر آپ تو صحیح اسلام کی طرف نہیں پہنچ سکیں گے. یہ فقہ تو ایک ضرورت ہے, یہ فقہ ایک ضرورت ہے, لیکن اصل چیز کا اتباع کی محبت, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, نیکیا کمانے کی محبت, نیکیا بڑھانے کی محبت, اپنے آخرت کا جو اکاؤنٹ جو بیلنس ہے اس کو بڑھانے کی محبت, جہنم سے بچنے کی فکر, یہ سوچ سے اسلام کو پڑھو آپ کو سارے مسائل کا جواب مل جائے گا انشاءاللہ. ایک ایک نیکی, میں نے آپ کو کتنے 63 لاکھ نیکیا سے قرآن مجید پڑھنے کا طریقہ بھی بتایا تھا. لوگ کہتے ہیں کیسے پڑھنا؟ آسان ہے, ایک دن میں 3 پارے ختم کیجئے, ایک دہا میں کتنا قرآن ہو جاتا؟ 3 پارے کتنا ہوتا؟ 1 ہو جاتا. کیسا پڑھنا؟ فجر کے بعد 1 پارا, تو اچھا ٹائم رہتا ہے. ظہر کے بعد ٹائم ملتا ہے, اگر آفس میں اگر آپ نہیں ہیں تو 1 پارا, نہیں اگر آپ آفس میں ہیں بولے آفس کے وقت پر ہیں تو آپ آدھا پارا پڑھ لیجئے, عصر میں آدھا پڑھ لیجئے, عشاء کے بعد تراویح کا 1 پارا پڑھ لیجئے, مغرب کے وقت پہ میں ڈسٹرب نہیں کرنا چاہ رہا ہوں, کھائیے اچھا کھائیے ان شاء اللہ, مرضی آپ کی, جب بھی پڑھنا چاہ رہے تو الحمد للہ. لیکن 4 جو نمازیں ہیں وہاں پر بٹھا لیجئے, مجھے نماز میں ذرا 15 منٹ پہلے چل جانا ہے, اس کا فائدہ کیا رہے گا؟ قرآن پڑھ لیں گے آپ, نفل پڑھ لیں گے, وہ آخری وقت پہ آ کے تکبیر تحریمہ بھی چھوڑتے ہیں, نماز بھی چھوڑتے, پھر بعد میں دوسری جماعت, تیسری جماعت, چوتھی جماعت, یہ سسٹم توڑیں گے تو پھر آگے نہیں بڑھ, سسٹم اچھا بنائیں گے تو نیکیوں میں آگے بڑھیں گے, نیکیوں میں آگے بڑھیں گے تو قیامت کے دن پھر وہ پریشانی والا ندامت والا مسئلہ نہیں رہے گا. اگر آپ 3 قرآن ختم نہیں کرنا چاہ رہے, نہیں بھائی 1 قرآن کا طریقہ بتا دو, تو لگ بھگ جو سعودی عرب سے جو قرآن مجید مصحف آ رہا اس کے جو لائن ہے اس کے حساب سے آپ اگر آپ قرآن مجید کو دیکھیں گے تو تقریباً 600 پیجز ہوتے, ڈیوائڈیڈ بائی اگر آپ اس کو ڈیوائڈ کریے 30 میں تو ایک دن میں ہوتے 20 صفحے, پھر ڈیوائڈیڈ بائی 5 ہر نماز کے وقت پہ اس کو ڈیوائڈ کر لیجئے تو ایک نماز میں کتنے پیجز ہو گئے, نماز سے پہلے یا بعد میں؟ 4 پیجز. اس لحاظ سے 1 قرآن پورا ختم ہو جاتا. نہیں 2 قرآن ختم کرنا چاہ رہے ہیں تو نماز سے پہلے 4 صفحے پڑھیے, نماز کے بعد 4 صفحے پڑھیے, 2 مرتبہ قرآن مجید ختم ہو. اس طریقے سے ہم نیکیاں بڑھا سکتے ہیں. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں توبہ کرتے ہوئے اپنے آپ کو صاف کرتے ہوئے رمضان مبارک کا استقبال کرنے توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے جسموں اور ہمارے زندگیوں کو مفتاح خیر بنا دے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایمان کے ارکان اور اسلام کے ارکان کو قائم کرنے والا ماننے والا بنا دے, اور اس رمضان مبارک سے نیکیاں لوٹنے والا بنا دے. آمین. واخر دعوانا.